हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं कि आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। चलिए आज का इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि आप सेक्स करते समय जो आवाज़ आता है फच फच का, वो कैसे आता है, क्यों आता है। और पूरा जानने के लिए आप लोग को इस वीडियो में कमेंट करिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वो एक हवा के माध्यम से आता है।